लोक प्रसार चैनल देखने वाले सारे भाण भाइयों ने मंगत राय लांबा की राम राम नमस्ते जय हिंद। भाण और भाइयों, फिलहाल बैठे हम आर्यनगर कुर्डी में और आपका जाना पहचाना चेहरा वैद्य सोनू जी। वैद्य सोनू जी हैं जिसने भाई बहुत बढ़िया दवाई इजाद की है खांसी की। खांसी चाहे कितनी ही पुरानी हो, कितने ही साल पुरानी हो, 15 दिन में बिल्कुल जड़ से खत्म कर देता है। कैसी भी खांसी हो, बड़गम वाली हो चाहे सूखी हो, ऐसा वैद्य जी का कहना है। और बिल्कुल सस्ती दवाई है और सस्ती न्यू है। आप वैद्य सोनू को ऐसे भी जानते हैं कि इनकी पत्नी लिकोरिया की देती है, जो बिल्कुल सस्ती से 500-700 रुपया में लिकोरिया ठीक कर देती है। तो ये बिल्कुल साधारण देसी आदमी, इन्हें कमाई से कोई मतलब नहीं है। ये कह रहे हैं कि लोगों की उस चीज़ के ऊपर शोध कर रहा हूँ भाई मैं, जो आज के दिन लोग ठीक नहीं हो रहे। खांसी के लिए दर दर भटकते रहते हैं लोग, बड़ी बड़ी तगड़ी तगड़ी दवाइयाँ खा लेते हैं जिससे किडनी खराब हो जाती हैं, उनकी लीवर खराब हो जाते हैं अंग्रेजी दवाइयों से। ये कह रहे हैं कि बिल्कुल 15 दिन में सारी बात करवाऊँ मैं, किसी दवाई हर बार भी बेच सकें, कहीं बैठे घर बैठे मंगवा सकते हैं आप ये दवाई। अपनी खांसी की रिपोर्ट वगैरह जो भी कहें वो तो बात करते हैं। राम राम सोनू भाई। राम राम जी। हाँ, तो भाई सबसे पहले तो सोनू बहुत बहुत धन्यवाद तेरा। एक तो लिकोरिया की दवाई इसने टोई, इसी बढ़िया तुमने खानदानी। आज मेरे तरफ फोन आओ सर न्यू कहें भाई तेरा भला हो, मेरा इतनी साल पुराना यो था सफ़ेद पत्थर जिसने बोल रहे हैं जिसा सफ़ेद पानी, वो आज महिलाएं निहाल हो रही हैं और खूब भला भाई न्यू कह तेरे जुग जुग खेड़े बसो न्यू कहें। और बहुत भला काम करना लग रहा है। इतनी सस्ती दवाई दुनिया में कड़े को नहीं। करीब खांसी की दवाई बना दी, जमा सस्ती तने तो न्यू बता। हाँ, तो न्यू बता भाई, खांसी किसी सूखी आंधी हो, खूब सूखी आंधी हो, एलर्जी हो, कैसी भी खांसी हो, एलर्जी जो दमासा चढ़ जैसे रात नान लग जाए कई बार 2 बजे, हाँ जी, एलर्जी वाली खांसी हो जो सूखी जटिया कौन सा आदमी पे सांस साण लग जाए, बिल्कुल ठीक हो जाए, कोई दिक्कत बिल्कुल। या तो बहुत दुनिया में से एलर्जी की खांसी जिसने रात ने भाई डटड़िया कुंजा गर्म पानी पीना पड़ा है, चाय पीनी पड़े और कुछ करना पड़ा है, बहुत गणे दुखी हो रहे हैं लोग। कुत्ता खांसी है, वह भी कोई भी खांसी जो रात ने जक नहीं लेने दे आदमी ने, और सियाने सोते आदमी है जो वो सांस का दमा सा खड़ा होने लगा है जमा, और इस एलर्जी ने मार की गिर रखे हैं भाई लोग, और उसका दवाई का इलाज करे दुनिया में कड़े को नहीं। मैंने बहुत डॉक्टर वैद्य देख लिए, लेकिन यहाँ भाई के पास है, सोनू के पास, तो भाई बड़गम वाली खांसी हुआ भी सारी हर एक प्रकार की खांसी एलर्जी, हाँ जी, सारी यह का इलाज अपने पास है, कोई दिक्कत नहीं। तो न्यू और बता दे अक भाई कितने पीसे लिए जहाँ से पीसे भाई न्यू तू गणत गणे बता दे। गणत गणे क्या होते हैं? 1000 रुपया की दवाई है, 1000 रुपया में लगभग ठीक हो जाए। को कसर मसर हो तो एक बार और ले लो बस। यानी कितने दिन लेनी पड़ेगी 1000 रुपया की दवाई? कितने दिन की है? लगभग 15 दिन की। अच्छा, तो भाई देखो कमाल की बात भाई, मैं तो अचंभा मानू इस बात का। अरे 1000 रुपये 3 दिन की दवाई दे दे अंग्रेजी वाले की में फर्क नहीं पड़ता। एक बार यूँ सोच लो, और 1000 रुपया में 15 दिन की दवाई बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अच्छा थोड़ी घनी कसर मसर रहे तो भाई 15 दिन की 7 दिन की फिर ले जा, तो मंगवास को घर बैठे भी आप बहुत सस्ती दवाई से भाई, तो सस्ती दवाई दुनिया में कड़े मिले को नहीं। पीण की से गोली से, थोड़ी पीण की थोड़ी चटन की। अच्छा हाँ, अच्छा, जैसे देसी तो बनाऊं हूँ, देसी बनाता है घर पे। हाँ। तो भाई देसी आयुर्वेदिक होम्योपैथिक दवाई बिल्कुल घरी बनावड़ी, और भाई डाक के द्वारा मंगवास को फोन नंबर चलने लग रहे हैं। और जो आना चाहे तो हिसार ते बालसमंद रोड पे पहला गांव आओगा आर्यनगर कुर्डी जिसको बोलते हैं। उड़े पत्तन मोड़ पर उतर जाओ, आगलड्डे पे उतरो, आगलड्डे पे उतर की वैद्य सोनू का बोर्ड लग रहा है श्यामी, उड़े जास को हो पूछ सको हो भाई सोनू वैद्य, उड़ा आकी और आप दवाई ले सको सो किसके भी जिसके भी खांसी से। और भाई दुनिया में ऐसी दवाई मिलेगी नहीं अपने इतनी सस्ती, और गारंटी से लगभग भाई गारंटी 100%। बताओ इस तो फालतू क्या होगा भाई, आप मंगवा सकते हैं। और भाई खांसी की दवाई बहुत से मरीज यहाँ ठीक हुए हैं, उन मरीजा की जितने भी ठीक हुए हैं, मैं आज इन्होंने फ़ोन कराया कि खांसी की दवाई तैयार कर दी है मैंने, तो मैंने कहा भाई बहुत अच्छा कराया। सर्दी का मौसम आना रहे, अगर जने जने का खांसी बूढ़े ठेरिया का और एलर्जी का तो भाई पूछो ना, गाँव में गेल मतलब 2 से 3 आदमी पा जाएंगे। आप घर बैठे मंगवा सको, डाक का खर्च इसमें अलग रहेगा। हाँ जी, अलग लगेगा जी। तो 100-150 रुपये जो भी डाक के लागे, 50 लागे 40 लागे, जितने नज़दीक हो गया आप
उतना है, कम लगेगा। वाले तो ज्यादा लगे हैं, 150 या 200 बस। हाँ, इस तो ऊपर तो लागे भी कोई नहीं, कोई पूरे भारत में जाएगी 200 रुपया तो ऊपर खर्चा कौन लाग गए। और भाई लिकोरिया की भी आप मंगवा सको, सफेद पानी वाली माताएं बहनें जिसको यह तकलीफ है, और यह दवाई भी, ये 2 दवाई तो भाई इनका दौरा इसी से कि पूछो ना आप। और फोन नंबर चलाना लग रहा है, पूरा पता नीचे चलाना लग रहा है, और इन फोन नंबर आप बात कर सको हो और अपनी तकलीफ बता के दवाई घर बैठे मंगवा सको। और आप आना हो तो कुरड़ी आर्य नगर पातन मोड़ पर वैद सोनू पूछ के आप आ सको हो। और भाई बहुत सुंदर बढ़िया दवाई बना रखी, इस तो सस्ती क्या मिलेगी भाई, कोरियर भी पैक, यानी कि कोरियर पैक कर रखे। हाँ, ये देखो जाने लग रहे हैं, कोरियर दिखाइए एक बार, ये देखिए, ये देखो भाई, ये जाने लग रहा है कंट्री इंडिया, ये क्या लिख रखा है, अच्छा मस्कूर, ये कहाँ का पता है, ये पलासी पोस्ट, अच्छा ये कहाँ जाने रहा, देव सन ऑफ संतोष कुमार, और ये क्या महिला, अच्छा खोचर, भाई ये तेरी स्पेलिंग मेरे घाट समझ में आओ से, मैंने कि मैं सो भी अनपढ़। ये कोरियर पैक कर रखे। हाँ, ये जो कोरियर जाने लग रही है, बिहार में जाने लग रहा है भाइयों, और ये उड़ीसा में जाने लग रहा है, ये उत्तर प्रदेश में जाने लग रहा है। तो ये दवाइयाँ हैं भाई, और ये कोरियर आपके घर बैठे मंगवा सको हो आप, और दवाई, और लोक प्रसार हरियाणा चैनल के ऊपर भी आप संपर्क कर सको हो। यदि इनका फोन नंबर नहीं मिला तो भाई एक आधा भाई दिवे, नहीं तो मैंने तंग ना करियो, सीधा गेट देवा और भेजनी, ऐसा मत सोचियो। हम कोरियर भाई बिल्कुल शरीफ और देसी आदमी है, ये नहीं है कोई भी। आप लोग प्रसार हरियाणा पे विश्वास करते हैं, मंगत राय लांबा पर विश्वास करते हैं, सीधे साधे आदमी हैं, हर रोज दवाइयाँ भेजते हैं। या भाई पैसा दवाई के बारे में जो कह रहे हैं, खुद गारंटी ले रहे हैं, सारी पैसा पहले डालना पड़ेगा आपको, तब दवाई भेजेंगे। काफ़ी बार क्या होता है, कोरियर छुड़वा लेते हैं और भाई आप पैसे बाद में डालते नहीं लोग, और तो हम कोरियर भेजेगा किन्नू ना सोचिए कि आए नहीं, आँख मीच के पीछा डाल दो और आम कोरियर आपका 5 दिन में 6 दिन के भीतर आपका कोरियर पहुंच जाएगा, रसीद आपको पहुंच जाएगी उसी दिन कोरियर करते ही। बिल्कुल ठीक है, फोटो भी भेजते हैं। हाँ बिल्कुल, तो इसमें कोई शक नहीं है। आप देखते हैं इनका पहले भी वैद, इनकी पत्नी जो लिकोरिया की दवाई दूर तक जाती हैं, लिकोरिया की देती है, तो ये भी खांसी की दवाई भाई याद रखना इस बात की, दुनिया में कड़े फिर रही हो, खांसी जल्दी से ठीक नहीं हो पाती, एक बार हो जाती फिर हो जाती, लेकिन ये खांसी जड़ से खोने वाली पुराने एलर्जी। तो देखते रहे लोग प्रसार हरियाणा भाई, इस वीडियो ने इतनी शेयर कर दो हर उस बूढ़े आदमी तक, हर उस एलर्जी वाले तक, हर खांसी के मरीज तक ये पहुंच जा। वायरल करोगे भाई, शेयर करोगे तो कभी ना कहीं किसी न किसी दुखी आदमी के पास, बीमार आदमी के पास पहुंचेगी, वो आपका गुण गाएगा। इससे बड़ा धर्म कोई नहीं है। देखते रहे लोग प्रसार हरियाणा। जय हिंद, नमस्कार। जय